और ये तो इतना ज्यादा मक्खन वाले मेरे हाथ मक्खन ही मक्खन लगा हुआ है। What's up? Welcome back to my channel. And today's video मैं बहुत दूर जा रही हूँ, द्वारका अपने घर से। एक्चुअली मैं जा रही हूँ दीनदयाल उपाध्याय कॉलेज। उसके बाद मैं जाऊँगी कुछ अंडे का फंडा खाने एट अ वेरी पॉपुलर शॉप इन द्वारका। तो खा के देखते हैं, जाकर देखते हैं खाना कैसा है। ट्रैफिक तो इतना क्रेजी हो रखा है, इवन दो ऑड इवन स्कीम ऑन है, पर खा के जाके देखते हैं और खा के देखते हैं कैसा खाना है। सो गाइस लेट्स गो, let's check out how the place is and is it worth the hype या नहीं है, ऐसी पॉपुलर बना रखा है। So let's go.
काफी ज्यादा मेहनत और मशक्कत से भैया ने बनाया मेरे लिए अच्छा पिज्जा और चीज ऑमलेट। मतलब ये दिखने में तो इतना टेम्पटिंग है ना कि मैं पिज्जा भूल गई हूँ लिटरली। और भैया ने, आज भैया थे नहीं जो इधर के मशहूर है, क्या नाम है इनका, आनंद भाई, तो उनके भाई ने बनाया। आपका नाम क्या है सर? अवनीश। हाय बोल दिया आप आके। ठीक है, तो अवनीश जी ने बड़े प्यार से अच्छे से बनाया है, काफी बटर डाल के। मतलब भैया को प्रॉब्लम हो गई है, मैं अच्छी नहीं दिखती क्या, और मक्खन और मोटा कर दो और कमेंट आएंगे 10 मोटी हो रही है। चलो कोई नहीं, आने दो, जब तक मुझे अच्छा खाना मिल रहा है और डॉलर मिल रहे हैं। ठीक है, तब स्टार्ट करते हैं अपना खाना। काफी टेम्पटिंग ऑमलेट है ये, खा कर देखता हूँ। तो काफी टेम्पटिंग ऑमलेट लग रहा है। भैया ने इसमें काफी सारे अंडे डाले, मक्खन डाला, टमाटर, प्याज, काफी कुछ डाला है, और एक ऊपर से बॉइल्ड एग भी डाला है काट के। मेरी फेवरेट प्यारी हरी चटनी के साथ खाते हैं। बटरी, ऐसा लगा मैंने अमूल की टिक्की खा ली अभी। भैया सब में इतना मक्खन डाल दी, सब मुझे ज्यादा मक्खन लगाए जा रहे वीडियो की वजह से। जितने अंडे हो गए उतने अंडे के हिसाब से पड़ता है। इतना मक्खन, 4 अंडे तो 4 अंडे के हिसाब से पड़ेगा, 2 अंडे तो 2 अंडे के हिसाब से। भाई साहब इतना मक्खन डाले ना भैया ने, और बहुत ज्यादा अच्छा टेस्ट आ रहा है। थोड़ा मैं और अंडा खाती हूँ। इतना टेस्टी अंडा हम घर पे क्यों नहीं बना पाते? मतलब इस अंडे में सब है, क्रीम खूब सारी, टमाटर, प्याज, और बहुत ही अलग का मसाला डाला है। आई एम श्योर भैया तो बताएंगे नहीं वो कौन सा मसाला है, लेकिन ओवरऑल इसका टेस्ट इतना, कौन सा गरम मसाला? हाँ वही तो खुद बना दोगे, मार्केट छोड़ना जाते होगे वाला मार्केट। हाँ, तो भैया ने अपने हैंडमेड मसाले डालते हैं इसके अंदर, ये बाजार में नहीं मिलते हैं, तभी इसका टेस्ट इतना ज़्यादा उभर कर आ रहा है और इतना अच्छा टेस्ट है। इसका कहते हैं ना जायका इतना अच्छा है, ये वो है, एंड आई एम टोटली लविंग इट। और आई गेस ये 200-250 रुपये का है। इधर एक्चुअली वैरायटी है, तो ये क्योंकि 6 अंडों का था तो इन्होंने मुझे दिया है 250 का, पर 4 अंडों का 200 का है, उससे कम लोगे तो और कम का है। भैया सबसे चीप कौन सा, सबसे सस्ता वाला कौन सा है? 170 का सबसे सस्ता ऑमलेट है। पिज्जा ऑमलेट जो उसका 100 रुपीज से स्टार्टिंग है, उसके बाद 170 का है जो ये चीज ऑमलेट डालते हैं, और बाय गॉड वर्थ इट है। ऑब्वियसली मैं पूरा केला खत्म नहीं कर पाऊंगी, मतलब दिखने में मैं काफी मोटू और भूखड़ लगती हूँ, पर मैं इतनी भी नहीं हूँ कि पूरा खत्म कर लूँ। तो आई विल बी जॉइनिंग विद सौरभ। बाय द वे सौरभ के ब्रेसेस लग गए। सौरभ के ब्रेसेस लग चुके हैं, तो काफी शाय होगा, पर हम उसे फिर भी ले लेंगे वीडियो में। और ये तो इतना ज्यादा मक्खन वाले, मेरे हाथ मक्खन ही मक्खन लगा हुआ है। थोड़ा टेस्ट ना डाइल्यूट हो रहा है मक्खन में से, क्योंकि भैया ने खूब मक्खन डाल दिया, पर नेवरदलेस खाकर मजा बहुत आएगा आपको। मुझे तो बड़ा मजा आया। सो बाहर इतनी ज्यादा शोर मच रहा था, इतने ज्यादा हॉकिंग हो रही थी, तो मैं कार में बैठ के आउट हो रही हूँ अपना। बोले तो मुझे एक ही चीज होती है, और करना भी आपको एक ही चीज होती है, दैट इज सब्सक्राइब टू माई चैनल। कर लिया करो यार, इतना मुश्किल नहीं है। एंड एनीवे द प्लेस वाज सो गुड, आई मीन आई लव्ड द अंडे। उस पर क्या मक्खन डाला था भैया ने, मतलब मैंने भैया से पूछा, भैया आप ये सब में ऐसे ही करते हो, आप हम वीडियो बनाने इसलिए कर रहे हो? कहते नहीं आप वीडियो बना रहे हो इसलिए हम ज़्यादा अच्छा बना रहे हैं। मतलब ओके भैया नॉर्मल वजह से सबको बताते, कहते नहीं। चलो मैंने बोला वेरी वेरी स्वीट ऑफ भैया कि वो इतना एक्साइटेड हो गई किसी यूट्यूबर को मिल के। तो मैं सब्सक्राइब करूँ ताकि कोई मुझसे पूछे कितने सब्सक्राइबर्स, तो मैं ये ना बोलूँ 60,000 है। वो बोले अरे पिछले साल भी इतने थे। प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल। एंड विद दिस इट्स अ रैप। आई होप यू गाइस एंजॉयड द वीडियो, क्योंकि मुझे तो अंडा खा के बड़ा ही मजा आया। सो इफ यू लाइक द वीडियो डू लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब। वरना जो मैंने अंडा खाया ना उसकी सारी कैलोरीज आपको लगेंगी। बाय।